ये वीडियो 3 है अल्फाबेट और साउंड ऑफ आई के। पहले में हमने ए सीखा था, साउंड ऑफ ए, दूसरे में हमने ई सीखा था और तीसरे में हम आई सीख रहे हैं। ठीक है, अब आई के साउंड, इससे पहले अल्फाबेट को आप सीख लीजिए अच्छे से, देखिए 2 वीडियो देख लीजिए। अब ये पढ़ रहे हैं FIT फिट। क्या बना? FIT फिट। HIT हिट। FIT फिट, HIT हिट। और जो साउंड ऑफ ई और ए लिखवाए थे, यदि आपने वो कर लिए तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के दिखाइए। ठीक है, FIT फिट, HIT हिट, PIT पिट, PIT पिट, SIT सिट, IT इट। IT क्या बनता है? इट। FIT फिट, HIT हिट, PIT पिट, SIT सिट, IT इट। LINE लाइन, LINE लाइन। MINE माइन। FINE फाइन। SHINE शाइन। लाइन, माइन, फाइन, शाइन। WINE वाइन, वाइन। BIN बिन, BIN बिन। SIN सिन, SIN सिन। WIN विन, WIN विन। PIN पिन। KING किंग। RING रिंग। इसमें जी बहुत लोगों से नहीं बनता है। GRIN, जी देखिए, पहले बिंदी, फिर ऊपर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, रिंग। SING सिंग, SING सिंग। PICK पिक, PICK पिक। SICK सिक। KICK किक। CHICK चिक। ठीक है दोस्तों, अब एक बार रिपीट करते हैं। FIT फिट, HIT हिट, PIT पिट, SIT सिट, IT इट। ठीक है, LINE लाइन, LINE लाइन। MINE माइन, FINE फाइन, SHINE शाइन, WINE वाइन। BIN बिन, SIN सिन, WIN विन, PIN पिन, KING किंग, RING रिंग, SING सिंग, PICK पिक, SICK सिक, KICK किक, CHICK चिक। ठीक है, तो यहां तक सभी चीजें समझ में आ गई। अब इसमें भी लगभग 15 वर्ड होंगे। 45 वर्ड में इस तरह से आपको लिखना, मतलब राइट और रीड करना सिखा चुका हूं। ठीक है, 45 वर्ड हम सीख चुके हैं। ठीक है, सिर्फ 1 दिन के अंदर अंदर या 2 दिन के अंदर अंदर मैंने आपको 45 वर्ड सिखवा दिए उन लोगों को जिनको बिल्कुल कुछ भी नहीं आता था, जिनको कुछ भी नहीं आता है। ठीक है, तो ABCD अच्छे से करिए, इन 45 वर्ड को अच्छे से करिए और इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। ये वीडियोस मैंने यहाँ डाली हुई है। जब इनका रिस्पॉन्स आपको अच्छा लगे, चीजें समझ में आए, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं इन पर और वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा और साउंड्स की वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा, ताकि उन लोगों को भी सीख सके जो लोग अभी नए नए हैं और नए नए इंग्लिश को सीख रहे हैं।